स्नोरिंग, खर्राटे आज की एक बहुत बड़ी समस्या बन गई है। अभी मैंने रिसेंटली एक आर्टिकल पढ़ा, उसमें एक वाइफ ने अपने हस्बैंड को डिवोर्स दे दिया सिर्फ स्नोरिंग के कारण। तो आइए जानते हैं कुछ ऐसे प्राणायाम और कुछ ऐसे तरीके जिससे आप इससे निजात पा सकते हैं। पहला, विरेचन गति। जब हाथ ऊपर होंगे तो इनहेल और नीचे जाते टाइम एक्सहेल। दूसरा है माइल्ड स्टीम ले। आप माइल्ड स्टीम ले सकते हैं जिससे आपका नॉस्ट्रल एरिया क्लियर होगा। और सोने से पहले देसी गाय का घी एक एक ड्रॉप आप नाक में डाल सकते हैं। उज्जाई प्राणायाम सबसे इम्पॉर्टेंट है। उज्जाई प्राणायाम, सुखासन में बैठे, इनहेल करते हुए अपनी श्वास नली को संकुचित करें और कुछ इस तरीके की आवाज करें। और जब एक्सहेल करें तो मकारा का साउंड करें और यहाँ पर फील करें। ओवरवेट, अक्सर जब हम ओवरवेट हो जाते हैं तो हमारा जो श्वास नली होती है वो संकुचित हो जाती है। इसके कारण जब हम सोते हैं तो खर्राटों की आवाज़ आती है। सो अपना वेट मैनेजमेंट पे ध्यान दीजिए, इससे आपको फ़ायदा मिलेगा।